क्या आप जानते हैं भारत में बुलेट ट्रेन बनाने के लिए इतना पैसा खर्च हो रहा है जिससे भारत में 10 बुर्ज खलीफा जैसी इमारतें बनाई जा सकती हैं। और भारत में 2 जगह बुलेट ट्रेनों का काम चल रहा है, जिसमें से मुंबई से अहमदाबाद तक बुलेट ट्रेन लॉन्च होने वाली है। लेकिन ये बुलेट ट्रेन कब तक चलेगी और इसकी स्पीड क्या होगी, चलिए जानते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि मुंबई से अहमदाबाद तक बुलेट ट्रेन पर 1,08,000 करोड़ रुपए खर्च होने वाले हैं। ये खर्च बुर्ज खलीफा से 10 गुना ज्यादा है। मुंबई से अहमदाबाद कॉरिडोर 508 किलोमीटर लंबा होगा, जिसमें से 156 किलोमीटर महाराष्ट्र में और 352 किलोमीटर गुजरात में होगा। क्या आप जानते हैं बुलेट ट्रेन के ट्रैक्स का 92%